अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हकीम हसन और आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं करशी की जवारिश कमूनी का। अगर आपको बदहज़मी है, आपके मैदे में तेज़ाबियत है या आपके मैदे में दर्द है, आपको खट्टी डिकारें आती हैं या आपकी हिचकी नहीं रुकती, तो ये आपके लिए बहुत ही कारआमद साबित हो सकती है। आपने करशी की जवारिश कमूनी ले लेनी है और इसका आधा आधा चम्मच खाना है सुबह दोपहर शाम 3 टाइम खाना खाने के बाद। इंशाल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई दवा के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।